ये देखिए, मैं आज आपको हॉर्नबिल दिखाता हूँ। दिख रहा आपको? ये हॉर्नबिल पक्षी है। ये ज़्यादातर जोड़े में ही पाए जाते हैं। ये अभी है दिल्ली में। वैसे शायद ये नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा पाए जाते हैं। आई मे बी रॉन्ग। इसके बारे में आप मुझे बताएं वैसे कमेंट्स में। ये अभी तो दिल्ली में है। वहाँ पे भी एक जोड़ा है। वो शायद हमें ही आवाज़ें मार रहे हैं कि जाओ भागो यहाँ से। ओके, जा रहे हैं, बाय।